तो हेलो गाइस, सब चिकन धुलाई वुलाई कर लिए हैं। देखिए हम दिखा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे ये चिकन हम धो के साफ़ करके रख दिए हैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे ये मसाला भी रेडी करके रख दिए हैं। तो देखिए गाइस, ये मसाला यहाँ पे मसाला भी रेडी करके रख दिए हैं, मिक्सर में पीस के रखे हैं। और यहाँ पे आलू प्याज भी कटिंग करके रखे हैं। प्याज कटिंग करना है, आलू कटिंग का हो गया है। और हमको लग गया है भूख, तो जा रहे नाश्ता कर ले। सब रेडी तो है, बस सिर्फ चिकन बनाना है। तो चावल भी मेरा हो गया है गाइस। तो देखिए यहाँ पे मेरा चाय भी हम बना के रख लिए हैं। तो जा रहे गाइस नाश्ता कर ले, क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख लग रहा है। ऐसे तो गर्मी से खाया नहीं जा रहा है, बट थोड़ा तो खा ले, थोड़ा खा के थोड़ा चाय वगैरह पिए, उसके बाद फिर चिकन बनाएंगे गाइस। तो चलिए बाद में मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। तब के लिए टाटा बाय बाय।